देश की जय हमें मन में ये प्रश्न उठता है कि बधाई क्यों पंद्रह दिन पहले ही बैठती है तो आज हम थोड़ा उस विषय के बारे में सत्संग करते हैं तो पुष्टि मार्ग में जब श्री ठाकुर जी का प्राकट्य होता है तो वो एक महीना पहले बधाई बैठती है जबकि श्री महाप्रभु जी की बधाई पंद्रह दिन पहले बैठती है तो ऐसा क्यों है तो कई भगवतीयों ने आज्ञा करी है तो हम उस बारे में जानते हैं तो जब भगवान श्री कृष्ण का प्रागट्य हुआ तब ब्रह्मा इंद्र शिवजी इत्यादि सब देवताओं ने स्तुति करी और बाद में प्रभु प्रकट हुए जब प्रभु गर्भ में थे तब सभी देवताओं ने स्तुति करी और बाद में प्रभु प्रकट हुए वैसे ही जब श्री लक्ष्मण भट्ट जी के यहाँ सो सम यज्ञ पूरे हुए तो रामनवमी के दिन प्रभु ने स्वप्न में आके बीड़ा और मालाजी दी और कहा कि मैं आपके यहाँ प्रकट होने वाला हूँ तो इसलिए बधाई बैठती है और इस बधाई के दिनों में प्रभु की लीला प्रभु के गुणगान गाए जाते हैं और ऐसे प्रभु अवतरित होते हैं जब से बधाई बैठती है तब से बधाई के कीर्तनों का गान होता है बधाई के पदों का गान होता है और श्याम नीला भूरा ऐसे रंगों का वस्त्र ऐसे सभी रंग के वस्त्र प्रभु को नहीं धराए जाते और मंगला से शयन तक के दर्शन में अष्ट सखा के कीर्तनों का गान होता है और वो एक कीर्तन भी बहुत आ, सुंदर है प्रीतबंधी श्री वल्लभ पद सो और न मन में आवे हो प्रीत बंदी श्री वल्लभ पद सो प्रीत बंदी श्री वल्लभ पद सो और मन में आवे हो प्रीत बंदी तो ऐसे कितनों का गान होता है और हम सब प्रभुमय हो जाते हैं और जैसे कि पेड़ को देखते हैं तो वृंदावन याद आता है और यदि किसी स्वरूप किसी मूर्ति को देखते हैं तो हमें श्री प्रभु याद आते हैं और कई पर्वत को कभी देखते हैं तो हमें गिरिराज जी की याद आती है और जब हम वैष्णव को देखते हैं तो हमें श्री वल्लभ याद आते हैं Dnes Krishna.